लाइट इसमें किधर आएगी? पीछे की तरफ आएगी, आगे आएगी? दोनों शीशों के दरमियान, यहाँ दोनों शीशों के दरमियान में जो गैप है पर ऊपर की तरफ। पर इधर है। अच्छा गैप है, सही है। और कुछ नीचे आएगा? कुछ और नीचे? भाई यही है। शीशे जैसी सारी नहीं आती, कोई वो झूमर लगाना 5-7 लड़ियाँ लगा